हेलो, ये आज हम प्याज की गुड़ाई कर रहे हैं और इसको लगाए हुए कम से कम 20 दिन के करीब हो गया तकरीबन। और देखो प्याज बड़ा हो चुका है तो इसकी गुड़ाई मांगता है बार बार। ये देखो दिखा रहे हैं। और ये हमने मूली लगाई थी डोल डोल में। और ये देखो प्याज की गुड़ाई चल रही है और ये अब बढ़िया हो चुका है। एक बार हमने कर दिया, दूसरे बार कर रहे हैं।